स्वागत है दोस्तों आप सबका एक बार फिर अपने इस YouTube चैनल फिट जिंदगी पे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक चमत्कारी और उपयोगी मेडिसिन कुलजुम के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस मेडिसिन का नाम है कुलजुम और ये एक हर्बल यूनानी मेडिसिन है। इसको बनाने वाली कंपनी है हमदर्द। जी हाँ दोस्तों, ये हमदर्द कंपनी का एक पेटेंट प्रोडक्ट है। दोस्तों ये दवा 10 अलग अलग बीमारियों में घरेलू उपचार के तौर पे इस्तेमाल की जाती है। आप जैसा कि इस पैक पे लिखा हुआ देख सकते हैं, 10 in 1 ड्रॉप। आइए जानते हैं कि कौन कौन सी बीमारियों में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन का उपयोग बदहजमी, गैस, उल्टी, दांत दर्द, खुजली, फंगल इन्फेक्शन, सर्दी खांसी और साइनोसाइटिस की समस्या में घरेलू उपचार के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों साइनोसाइटिस में नाक के अंदर सूजन आ जाती है, नाक बंद हो जाता है, सर में दर्द होता है, तो इस प्रॉब्लम में भी इस मेडिसिन कुलजुम का इस्तेमाल किया जा सकता है। काफ़ी इफ़ेक्टिव है। दोस्तों इस मेडिसिन की कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सत पुदीना, सत अजवाइन, काफूर, रोगन बैद मजनून, रोगन दारचीनी, रोगन जैतून, रोगन लौंग मिली हुई है। सभी इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल हर्बल हैं। दोस्तों हमदर्द कुलजुम का इस्तेमाल कई तरीके से किया जाता है। सामान्य तौर पे इसका 3 से 4 बूंद थोड़े से पानी में मिलाकर सुबह शाम आप ले सकते हैं। कीमत की बात करें तो ये पैक जो आप देख रहे हैं 10 ml का पैक है और इसकी कीमत है 60 रुपये। ये मेडिसिन आपको किसी भी यूनानी या आयुर्वेदिक दवाखाना में आसानी से मिल जाता है। दोस्तों सर्दी खांसी, गैस, बदहजमी, उल्टी आदि में उपयोगी होने के कारण आप इस मेडिसिन को अपने घरों में ज़रूर रखें। ज़रूरत पड़ने पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल करने से पहले एक बार योग चिकित्सक से ज़रूर परामर्श कर लें। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरह के उपयोगी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद।